नमस्कार लर्न मराठी एंड मैथ्स मध्य तुमसे स्वागत है आज अपन आठवी मध्य सातवा धड़ा नाटवंड पत्र करना रहो। तो देखते हैं इस पत्र में क्या लिखा गया है ये है राइटर का इंट्रोडक्शन नंदू नंद नाटेकर नंदू नाटेकर यह एक फेमस बैडमिंटन प्लेयर थे और उनको अर्जुन पुरस्कार भी मिला है इस चैप्टर में उन्होंने जो अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को लेटर लिखा है उस लेटर के बारे में बताया गया है सो so, यह है इसका हिंदी ट्रांसलेशन हिंदी ट्रांसलेशन ऑफ राइटर्स इंट्रोडक्शन तो चलो शुरू करते हैं प्रिय उद्धव मेघा मिहिका व जानवी अनेक आशीर्वाद तो ये तो अपना स्टार्ट है लेटर का ओके इट्स अ इनफॉर्मल लेटर सो डियर उद्धव मेघा मेहिका एंड जानवी लॉट्स ऑफ ब्लेसिंग्स टू यू आशीर्वाद मीन्स ब्लेसिंग्स कितिदा तरी मना कि तुम्हा चौगान बरोबर बसून तुम्हारी मनसोक्त गप्पा माराव्यात कितिदा तरी मना मीन्स मेनी टाइम्स आई फील लाइक कि मैं तुम चारों लोग चारों बच्चों के साथ बैठके तुम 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 लोगों के साथ फ्रीली आ, बात करूं

आणि पुस्तकातून मित्रांकडून व शिक्षकांकडून मी काय काय आणि कसे कसे शिकलो ते सांगावे आय पुस्तक म्हणजे बुक्स मित्र म्हणजे फ्रेंड्स शिक्षक म्हणजे टीचर आणि सगळ्यात महत्वाचे म्हणजे माझ्या आई वडिलांकडून तुमच्या पणजी पणजोबांकडून त्यांच्या मायेतून मी काय शिकलो हेही तुमच्याशी बोलावे महत्वाचे मे इसका मतलब है मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आई वॉन्ट टू टॉक यू टॉक अबाउट वॉट आई हैव लर्न फ्रॉम पेरेंट्स पेरेंट्स दैट इज ग्रेट ग्रैंड एंड द लव दे मी तो ये जो दादाजी है वो अपने ग्रैंड uh, चिल्ड्रन को लेटर लिख रहे हैं और वो ये बोल रहे हैं कि मुझे तुमसे गपशप करनी थी फ्रीली मुझे तुम्हें क्या क्या बताना था कि मेरे चाइल्डहुड के बारे में बताना था बालपन स्कूल कॉलेज डे के बारे में बताना था मैंने बुक में से फ्रेंड्स से टीचर से क्या क्या पढ़ा क्या क्या सीखा कैसे कैसे सीखा और सबसे मेरे मम्मी पापा से से या आपके ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स मैंने क्या सिखा, कैसे उन्होंने मुझे काइन बनाया कितना प्यार दिया वो सब कुछ मुझे बताना था ये है इसका हिंदी ट्रांसलेशन और ये है डिफिकल्ट वर्ड्स आशीर्वाद ब्लेसिंग मनसोक्त हार्ट कन्वर्सेशन बालपण चाईल्डहुड महत्वाचे इम्पॉर्टंट इज इज थ्रू लव पणजी ग्रेट ग्रेट ग्रँड ग्रँड मदर अँड फादर पण प्रत्यक्षात तुमच्याशी बोलताना मोकळेपणाने मनासारखे बोलताच बोलता येतेच असे नाही म्हणून वाटले की तुम्हाला पत्र लिहावे तो दादाजी कोणी ती फ्रीली गपशप करणे ती पट समटाइम्स

शाळेला खूप मोठे मैदान होते अव स्कूल हॅड अ बिग प्ले ग्राउंड आणि त्याच जवळ एक बाग होती अँड नेक्स्ट टू इट वॉज अ गार्डन आम्ही तिथे मनसोक्त खेळायचो वी टू प्ले देअर हॅपी मनसोक्त खेळायचो मीन्स बहुत दिल भर के थे। इधर भागते थे। पे थे, ट्रीज आणि पाऊस आला की त्या चिंब भेजायचो और बारिश आती थी उसमें बहुत अच्छे से भीगते थे और उसमें बहुत ही आनंद आता था यह है अपना हिंदी मीनिंग और यह है मीनिंग ऑफ डिफिकल्ट वर्ड्स प्रत्यक्षत मीन्स इन रियलिटी एक्चुअली मोकले पनाने मीन्स फ्रीली ओपनली मना सारखे मीन्स एज द हार्ट विशेस मन सोप्तो हैप्पीली फ्रीली उंदड़ाई सो टू रोम और रन अराउंड निदान शहरांमधून थंड हवेच्या गिरीस्थानावर किंवा छोट्या गावी गेले पाहिजे तो अभी दादाजी की निदान सुट्टी मध्ये तरी ऍटलीस्ट ड्युरिंग द हॉलिडेज यू शुड गो आउट ऑफ युअर बिग सिटीज मोठे शहर बिग सिटीज बाहेर पडू थंड हवेच्या गिरीस्थानावर गिरी मींस हिल माउंटेन ओके गिरी मींस माउंटन्स गिरीस्थान मींस माउंटेन हिल स्टेशन्स जो होते हैं उसे गिरीस्थान बोलते हैं तो हमें कूल हिल स्टेशन पे या छोटे गांव में जाना चाहिए पक्षांची चिवचिव ने थवे म्हाळ ने तसे जंगलातील विविध पशुंचे आवाज ऐकणे हा मोठा मजेशीर अनुभव असतो पक्षांची चिवचिव ने अपने वो बोल रहा है कि ओपन स्काई फ्लोइंग रिवर एंड दिस ट्रीज ब्रिंग अ जॉय लाइक गिफ्ट नजरा नाम इज गिफ्ट ओके त्याची मजा तुम्हें लुटली पाजे यू शुड एंजॉय ऑल दिस ब्यूटी हिंदी एक्सप्लेनेशन और मराठी डिफिकल्ट वर्ड्स निदान एटलीस्ट ठंड हवे गिरिस्थान हिल स्टेशन पक्षांचे चिड़चिवने बर्ड्स शॉपिंग थवे व्याहले वाचिंग बर्ड फ्लॉक्स ऑर ग्रुप्स विविध पशुंचे आवाज साउंड्स ऑफ डिफरेंट एनिमल्स मजेशीर अनुभव फन एक्सपीरियंस मोकळे आकाश ओपन स्काय वाहती नदी फ्लोइंग रिवर गमतीचा नजराना जॉयफुल गिफ्ट मजा लुटली पाहिजे शुड एन्जॉय okay. माझ्यापुढे बोलायचे तर मी अभ्यासामध्ये फारसा चांगला नव्हतो माझ्यापुरते बोलायचे अबाउट माय सेल्फ आय वॉज नॉट व्हेरी गुड ऍट स्टडीज मला खेळायला मात्र आवडायचे बट आय लव्ह प्लेंग आणि बॅडमिंटनची आवड मला लहान वयातच लागली आय स्टार्टेड लाईक इट बॅडमिंटन फ्रॉम द यंग एज लहान वयात मीन्स यंग एज यंग एज निरनिहाय चषक व ढाली घेतलेले माझे कितीतरी फोटो तुम्ही पाहिले आहेत ना सो चषक मीन्स

परिश्रम लिया इसीलिए मैं सक्सेसफुल प्लेयर बन गया आंतरराष्ट्रीय सामन्यात अपने देशाचे मी प्रतिनिधित्व के लिए व अर्जुन पुरस्कार मिळाला आई रिप्रेजेंटेड अवर कंट्री इन इंटरनेशनल मैचेस एंड रिसीव्ड द अर्जुन अवार्ड अर्जुन अवार्ड ये हमारे इंडिया का स्पोर्ट्स कैटेगरी में सबसे हाईएस्ट अवार्ड है जो भी स्पोर्ट्स uh, प्लेयर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं नेशनली इंटरनेशनल लेवल नेशनल लेवल पे उन उन, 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 उन उनको ये अर्जुन पुरस्कार मिलता है तो आप जाके ढूंढिए कि अब तक अर्जुन पुरस्कार किस किस को मिला है सचिन तेंदुलकर वन एक है और बहुत सारे हैं पर सचिन तेंदुलकर बीइंग माय फेवरेट क्रिकेट प्लेयर आई रिमेंबर दैट ही हैज द अर्जुन पुरस्कार ये है हिंदी ट्रांसलेशन और ये है डिफिकल्ट वर्ड्स माझ्या पुरते बोलायचे टॉकिंग अबाउट माय सेल्फ बॅडमिंटनची आवड इंटरेस्ट इन बॅडमिंटन लहान वयातच वयात अ व्हेरी शिल्ड सातत्याने परिश्रम कंटिन्युअस हार्डवर्क विजेता खेळाडू विनिंग प्लेअर आंतरराष्ट्रीय सामना इंटरनॅशनल मॅचेस प्रतिनिधित्व रिप्रेझेंटेड अर्जुन पुरस्कार ओके अब ये चैप्टर बहुत बड़ा है तो आप थोड़ा सा ब्रेक ले ली लीजिए थोड़ा सा एक्टिव ब्रेक मीन्स आप कोई भी स्क्रीन के सामने नहीं रहेंगे आप खिड़की के बाहर आसमान में देखो कोई ट्रीज के ऊपर देखो या जाके मम्मी को या पापा जो भी घर पे है दादा दादी नाना नानी ना उनसे बात कीजिए हम मिलते हैं ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद तो चलो बच्चों शुरू करते हैं तुम्ही कोणता ना कोणता खेळ खेळलाच पाहिजे यू मस्ट प्ले स्पोर्ट मग तो क्रिकेट टेनिस बॅडमिंटन असा तुम्हाला जो कोणता आवडत असेल तो खेळ असू दे सो इट कॅन बी टेनिस क्रिकेट बॅडमिंटन यू खेळ खेळण्यामुळे आपल्या आयुष्यात शिस्त येते प्लेईंग गेम्स ब्रिंग डिसिप्लिन इन लाईफ कोणत्याही प्रसंगाचा सामना कसा करायचा अगदी हरावे लागले तरी कसे हरायचे ते खेळ आपल्याला शिकवतात जिंकलोतस इन पैसा आनंद ही मिलोन देता तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे दादाजी बोल रहे हैं कि प्लेइंग गेम्स ब्रिंग्स डिसिप्लिन इन लाइफ शिस्त मे डिसिप्लिन इट टीचेस अस हाउ टू फेस एनी सिचुएशन को ही प्रसंगा सामना कसा कर इवन इफ वी लूज इट टीचेस टीचेस अस हाउ टू लूज विथ ग्रेस अगर हरावे लगले तरी कसे हराए तो वो जी, मॉर्निंग तो में जल्दी उठता है okay? स्नान करो या कुछ अच्छा सा हेल्दी थोड़ा सा खा के वो अपना एक्सरसाइज करने वॉर्म अप करने निकल जाता है बेसिक एक्सरसाइज करने के बाद वो अपने गेम के प्रैक्टिस करता है एक घंटा डेढ़ घंटा प्रैक्टिस करने के बाद स्ट्रेचिंग करने के बाद वो फिर घर आता है उसका सारा पूरा दिनक्रम क्रम होता है वो टाइम पे चलता है उसे रात को प्रॉपर खाना खाना है वो देखता है कि उसका डाइट बैलेंस डाइट हो जहाँ पे वो प्रोटीन आ, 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 फाइबर कार्ब्स और अदर न्यूट्रिएंट्स प्रॉपरली लें और वो टाइम पे खा लें कोई जंक चीज जो है वो ज्यादा करके अवॉइड करें कि अगर खाना पड़ा तो वो लिमिट में खाए ये सारी सारी डिसिप्लिन है इस डिसिप्लिन के वजह से उसका पूरा लाइफ स्टाइल बहुत ही प्रॉपरली चलता है उसको मेंटल स्ट्रेंथ फिजिकल स्ट्रेंथ तो वो बढ़ ही रहा है एक्सरसाइज और खेलने से मेंटल स्ट्रेंथ भी बढ़ रही है उसको पता है कि अगर खेलते वक्त मेरा शूज फट जाए या रैकेट टूट जाए तो मुझे डिसहार्टन ना होकर मुझे आगे और कुछ तो उसपे ऊपर सोल्यूशन निकालना है अगर मैं हार भी गया तो ग्रेसफुली हारूंगा मैं किसी पे ब्लेम नहीं करूंगा कि इसने कुछ किया उस प्लेयर ने कुछ किया इसलिए मैं हार गया। I will search my flaws. मैं मेरा एरियाज ढूंढूंगी और उस पर काम करूंगी और मैं जीत भी गया तो मेरी जीत में मैं सबको के लूंगी मैं कभी भी मैं जीता हूं और जो हारा है उसको डीमीन नहीं करूंगी डिसरिस्पेक्ट नहीं करूंगी राइट तो ये सारी चीजें हमें खेल सिखाता है ये है इसका हिंदी ट्रांसलेशन और डिफिकल्ट वर्ड्स कोनता ना कोनता मींस सम और अदर शिष्ट दिस इज क्ले सामना फेसिंग सिचुएशन प्रसंग मींस सिचुएशन हरारे लागले तरी इवन इफ वी हैव हाँ टू लूज कसे हरायचे हाउ टू लूज प्रॉपरली जिंकण्याचा आनंद जॉय ऑफ विनिंग आनंद मींस जॉय जिंक मींस विनिंग

कि जैसे ही हम खाना खाता है जैसे ही हम खाना फूड इज इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट अगर हम दो टाइम के खाने के लिए प्रॉपर टाइम निकाल सकते हैं तो हम एक्सरसाइज के लिए 45 मिनट्स टू आवर क्यों नहीं निकाल पाएंगे यह है हिंदी ट्रांसलेशन और यह है इसका मराठी डिफिकल्ट वर्ड्स व्यायाम एक्सरसाइज सबब एक्सक्यूज मील बरोबर वे प्रॉपर टाइम

क्योंकि तो स्कूल से हम कॉलेज जाते हैं हायर स्टडीज के लिए जाते हैं स्टडी बढ़ जाती है तो तास तास दोन बट यू मस्ट टेक आउट वन और टू आवर्स फॉर एक्सरसाइज मग तो व्यायाम खुला मैदान मैदान वो देखा क्लब खास व्यायामा जीम मतला तो ये बोल रहे कि एक घंटा दो घंटा एक्सरसाइज तो करनी है पर फिर वो ओपन ग्राउंड में हो सकती है कोई क्लब में हो सकती है या एक जीव में हो सकती है वो स्पेशली एक्सरसाइज के लिए बनी हुई है वो घर में भी हो सकती है अभी तो आप कोविड में आ, जब हमारे सारे जिम बंद थे क्लब बंद थे तो बहुत सारे आ, लोगों ने घर में एक्सरसाइज कैसे हो सकती है अगर आपके पास डंबल नहीं है तो एक, एक लीटर के पानी के बॉटल से आप वेट स्ट्रेंथ ट्रेनिंग कैसे कर सकते हो ये बहुत ही बढ़िया सा आपने यूट्यूब पे डाले हैं अगर आपको कोई किसी में इन्वेस्ट नहीं करना तो आप घर में भी एक्सरसाइज कर सकते हैं इसका है ये हिंदी ट्रांसलेशन और ये है डिफिकल्ट वर्ड्स मोठे वाल यू ब्रोक ओल्डर शाला तुम कॉलेज आर फ्रॉम स्कूल टू कॉलेज कमी वे लेस टाइम व्यायाम एक्सरसाइज तास दोन तास वन और टू आर खुला मैदान इन ओपन ग्राउंड क्लब इन अ क्लब खास व्यायामा Specially for exercise, okay? स्पेशली फॉर एक्सरसाइज आयुष शाला कॉलेज इम्पॉर्टंट चीज बता रही है, कि जो में हमें आगे आने वाली है ये सारे हमें स्कूल uh, और कॉलेज में नहीं सिखाए जाते जसे जसे मोटे वा तुम्हें अपने स्वतः शिक्षक वा सो एज यू ग्रो ओल्डर बिकम युअर ओन टीचर

तो आपको ये खुद का एनालिसिस करना है टेनिस चेंडू आत है कि पड़ताड़ पाप्रमा तो खेला तो अब उन्होंने प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दिया है कि इन टेनिस जब बॉल आ रहा है और अगर बॉल लाइन के अंदर है तो हम उसे खेलेंगे पर आउटसाइड है तो हम उसे छोड़ देंगे क्योंकि एनी वे वो आउटसाइड ही जाने वाला था वैसे ही लाइफ में जो भी सिचुएशन आई है तो किस सिचुएशन पे हमें काम करना है और किस सिचुएशन को हमें छोड़ देना है जो हमारे कंट्रोल में नहीं है तो ये हमें डिसाइड करते आना चाहिए जो चीजें हमारे कंट्रोल में ही नहीं है अगर हम उसके लिए रोते रहेन हो गए डिमोटिवेट हो गए तो जो चीजें हमारे कंट्रोल में है हम उस पर ध्यान नहीं दे पाएंगे और टोटल फेलियर हो जाएगा इसीलिए हमें डिसाइड करना है कि मैं हमें किस पे बहुत अच्छा काम कर सकता हूँ ये है इसका हिंदी ट्रांसलेशन और ये है मराठी वर्ड्स आयुष्यातील शील इन आयुष्य मीन्स लाइफ आयुष्यातील शिल्स इन लाइफ शिकून इज नॉट टॉट स्वतः शिक्षक वा विकम योर ओन टीचर पड़ताड़ पहातो चेक और वेरीफाइड रेशे आत बाहर इन साइड आउट साइड द लाइन

स्वावलंबी झाले पाहिजे यू शुड बी सेल्फ रिलायंट आता आपण तिसऱ्या सहस्रकामध्ये प्रवेश केला आहे संपर्क माध्यमांनी दळणवळण संदेश वाहनाचा आवाकाही वाढत आहे सो वेज ऑफ कम्युनिकेशन ट्रेवल सेंडिंग मेसेजेस आर आल्सो ग्रोइंग फास्ट इन दिस थर्ड मिलेनियम तो हमें बहुत सारी बहुत सारी टेक्नोलॉजी वाइज हमने प्रोग्रेस किया है इस टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस में हमें इतना समझ में आना चाहिए कि हमारा लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है ओके स्पेंडिंग मोर टाइम ऑन मोबाइल जस्ट स्क्रोलिंग द शॉर्ट्स एंड रील्स इज रियली हार्मफुल फॉर योर प्रोग्रेस तो ये हमें हमें, हमें हमारे पेरेंट्स को तो पता पे ही रहते हैं पर ये हमें हमें भी समझ में आना चाहिए कि मुझे आगे जाके क्या करना है स्क्रोलिंग रील एंड शॉर्ट्स विल नॉट हेल्प मी टू कंसंट्रेट ऑन माय स्टडीज Or my on my sports or on my dance, anything. Okay. Hindi translation or difficult words. Pratyaksha Aisha. Pratyaksha means real. Sangleva it, good or bad. Swatahavar Avlambun, depend on yourself. Swavalambi, self reliant. Samparkam Adhyame, communication tools. Dharanvaran, transport. संदेश वाहन मेसेज ट्रांसमिशन आवाका वाडतो आहे आवाका मी स्कोप स्कोप आपता आपल्या घरी बसल्या जागी हवी ती माहिती तुम्हाला ईमेल व वा इंटरनेट द्वारे मिळू शकते नाउ सिटिंग एट होम यू कैन गेट एनी इंफॉर्मेशन थ्रू ईमेल एंड द इंटरनेट तरीही तुमच्या मित्रांशी व कुटुंबियांशी असलेला आपला व्यक्तिगत संपर्क संपर्क तुटू देऊ नका स्टिल

आप जिस एज में हो आपको फैमिली फंक्शंस अटेंड करना बोरिंग लगता है आपको लगता है कि क्या सच धज के शादी में जाओ या किसी के पूजा में जाओ पर आपको एक चीज बता उन्हें मुझे अच्छा लगेगा कि जब डिफिकल्ट टाइम आता है कोई सिचुएशन ऐसी आती है कि जहाँ पे पैसे काम नहीं करते हैं जहां पे पर्सनल कनेक्शन ज्यादा काम करते हैं फॉर एग्जाम्पल टेक एग्जाम्पल ऑफ अवर नेबर्स नेबर्स जो नेबरहुड बताया गया है कि नेबर से हम घर के जैसे रिलेशनशिप रखते हैं यही नेबर्स जब हमारे इमरजेंसी सिचुएशन में पहला कॉल हम उन्हें ही देते हैं कि भाई हमारे घर में ये ये इमरजेंसी सिचुएशन आई है प्लीज कम एंड हेल्प अब यहाँ पे कहाँ पे भी मनी इन्वॉल्व नहीं होता है बट इफ यू डोंट हैव अ प्रॉपर कनेक्शन विद योर नेबर्स कैन यू रिलाय ऑन देन इन इमरजेंसी यहाँ इस चैप्टर uh, में सेल्फ रिलायंस बनना बनाया है सेल्फ रिलायंट आप किस में बन सकते हो सेल्फ रिलायंट आप आपके जो कार, कारोबार है बिजनेस है या आपका कोई भी प्रोजेक्ट है उस पर आप सेल्फ रिलायंट बन सकते हैं पर कोई कोई सिचुएशंस में हमें दूसरों की हेल्प लगती है ये जो दूसरे हैं वो हमारे शायद फैमिली नहीं हो सकते शायद हमारे फ्रेंड्स नहीं हो सकते बट हैविंग अ गुड पर्सन कनेक्शन विथ सराउंडिंग पीपल विल ऑलवेज बेनिफिट यू आई नो दैट बिकॉज आपके उमर के ही मेरे घर पे बच्चे हैं डोन्ट लाइक टू विजिट रिलेटिव गुड टाइम ओके सो जैसे हमने uh, ये चैप्टर खत्म किया है ये इसका हिंदी ट्रांसलेशन है और ये है मराठी डिफिकल्ट वर्ड्स ओके okay? आप बसले जागिंग एट होम हवी थी महिटी एनीन व्यक्तिगत संपर्क व्यक्तिगत मीन्स पर्सनल संपर्क मीन्स कनेक्शन टू टू देव नका डोंट लेट इट ब्रेक सहस्त्र मीन्स मिलेनियम शुभेच्छा बेस्ट विशेष ये सारे इसके डिफिकल्ट वर्ड्स हो गए अब नेक्स्ट हमें आ, हमारा करेंगे हम करेंगे प्रश्न यानी उत्तरे क्वेश्चन आंसर्स आई होप आपको ये लेसन समझ में आया है डू लाइक शेयर सब्सक्राइब और कहिए हर हर महादेव